हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। तो आज मैं जोजो के बारे में आपको कुछ बताने वाली हूँ। देखिए, जोजो को मैंने पिछले साल ख़रीदा था, जुलाई में। ख़रीदने के बाद ही कुछ दिनों के बाद ये बीमार पड़ गया था, स्किन इन्फेक्शन हो गया था, पूरी बॉडी पे दाना निकल आया था। इस चलते मैंने वीडियो और फ़ोटोज़ भी अपलोड नहीं किए थे। जो पहले का फ़ोटो था, वीडियोज़ थे, वो मैंने अभी अभी अपलोड किया है। लेकिन अब जोजो बिल्कुल ही ठीक है और बहुत ही अच्छा है, बहुत क्यूट है। तो आप चैनल पे बने रहें और जोजो को आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो आप प्लीज़ इसी तरह से बने रहें हमारे चैनल पे, इंस्टाग्राम पे भी जोजो को फॉलो कीजिए। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।